गुड मॉर्निंग क्लास। आई एम योर क्लास टीचर सुमन सिंह। आज हम आपको ऑनलाइन क्लास में पढ़ाएंगे इंग्लिश में टॉपिक है आपका वोवेल यू। इसके पहले हमने आपको पढ़ाया था AEIOU। आज हम आपको यू के बारे में बताएंगे। आपको पता है वोवेल्स कितने होते हैं? हाउ मेनी वोवेल? उसको होता है 5 AEIOU, है ना। तो हमने इसके पहले भी हमने आपको इतना बताया था। आज हम आपको इसके आगे बताएंगे, यू के बारे में बताएंगे। ये देखिए, बुक खोलेंगे आप तो बुक में दिया हुआ है। ये देखिए फोनेटिक पिकॉक बना है। इसमें आप देख रहे हो SUP सूप नहीं, SUP शप, PUP पप, CUP कप, TUP टप। ये हो गया। अब इसमें देखिए BUN बन, FUN फन, RUN रन, SUN सन। ये आपका सन हो गया। CUB कप, RUB रब, HUB हब, TUB टब। अब इसमें आ गया आपका CUT कट, NUT नट, HUT हट, BUT बट। ये देखिए HUG हग, DUG बग, MUG मग, JUG जग। ये आपका फोनेटिक पिकॉक हो गया। इसमें देखिए आपको इसमें बता दिया गया, इसमें सारे जितने भी सेंटेंस यू है उसको आप सेंटेंस बनाएंगे यू लगा के। जैसे पप हो गया, कप, टब, टब, सन, टब, हब, हग, हट, नट, कट, बट, मग, जग, रब, कब, हब, बन, फन, रन, सन। ये यू वोवेल हो गए। अब इसमें देखिए, इसमें आपको फिल इन द ब्लैंक बताया गया है। आप फिल इन द ब्लैंक देखिए कैसे करना है आपको, हम आपको बता रहे हैं। इसमें देखिए पिक्चर बने हुए हैं। इस पिक्चर में आपको पिक्चर दिया हुआ है और इसमें आपको वोवेल बताना है। जैसे कि आप SUN सन लिखेंगे, CUP कप, ये देखिए कप बनाना है, GUG गन, NUT नट, PUP पप, CUP कप। ये आपका फिल इन द ब्लैंक हो गया। आपको S और डैश और N दे दिया जाएगा और आपको यू लगाना है। यू वोवेल बनाना है आपको। इसी तरह आप जो है पूरा इसी तरह फिल इन द ब्लैंक कर लीजिएगा जैसे इसमें दिया हुआ है बुक में। उसी तरह आप लोग कॉपी में, पहले आप बुक में लिखिएगा, उसके बाद कॉपी में उतार लीजिएगा। अब देखिए हमने यहाँ पे, ये देखिए कहाँ गया पिक्चर में, आप देखेंगे जैसे कि यहाँ पे है TUB टब, है ना, HUT हट, GUN गन, JUG जग, NUT नट, CUP कप, PUP पप, SUN सन, CUB कप। ये आपका साउंड ऑफ वोवेल यू हो गया। आप पिक्चर में देखिए, जो आप खोलेंगे बुक 7 चैप्टर, उसमें देखिए बना हुआ है और आपको जैसे मैंने ब्लैक बोर्ड में लिखवाया है इसी तरह आपको कॉपी में लिखना है। कॉपी में लिख के इसको लर्न करना है। आप इसे लर्न कर लीजिएगा। और जो मैंने फिल इन द ब्लैंक कराया है, ये देखिए आप इसी तरह फिल इन द ब्लैंक कर लीजिएगा। ये देखिए फिल इन द ब्लैंक विद यू एंड रीड अलाउड। इसी तरह आपको जैसे मैंने इसके पहले आपको कराया था AEIOU,
उसी तरह आपको यू वाला भी करना है, एक्टिविटी कर लीजिएगा। और इसके बाद हम आपको आज ये आपका चैप्टर ख़त्म हो गया है। एक मिनट हम आपको बता रहे हैं, एक चैप्टर और है रिवीजन टाइम। हम आपको नेक्स्ट टाइम में रिवीजन टाइम बताएंगे कि कैसे क्या करना है। आप जो मैंने जितना भी इंग्लिश सब्जेक्ट में जितना भी मैंने आपको पढ़ाया है, रीडिंग कराया है, लिखाया है, वो सब आपको काम कंप्लीट होना चाहिए। और उसके बाद फिर से रिवीजन कराऊंगी और आपसे पूछूंगी कैसे क्या करना है। आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। थैंक यू चिल्ड्रन, बाय, हैव अ नाइस डे।